अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शाह रसूल। आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं सैमसंग J6 प्लस को। ये आज ही लॉन्च हुआ है पाकिस्तान में। ये हमारे पास 3 GB 32 GB वाला वेरिएंट है और इसकी जो ऑफिशियल प्राइस रखी गई है पाकिस्तान में वो रखी गई है 29,000 रुपये। यहाँ पाकिस्तानी मार्केट में ये एक ही वेरिएंट है 3 GB 32 GB रोम वाला, यानी 3 GB रैम और 32 GB रोम वाला। दूसरी कंट्रीज़ में मैंने सुना है कुछ कंट्रीज़ में 4 GB रैम और 64 GB रोम वाला वेरिएंट भी लॉन्च हुआ है। तो चलते हैं इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ, देखते हैं कि किस तरह का पैकेज हमें सैमसंग इस फ़ोन में देता है। तो दोस्तों, ये हमारे पास बॉक्स सैमसंग गैलेक्सी J6 प्लस का, और इसकी आज हम कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। यहाँ ऊपर हम देखें तो कुछ स्पेसिफिकेशन हमें मेंशन है। यहाँ पे बताया गया है कि 6.0 इंच का इन्फिनिट डिस्प्ले हमें मिल जाता है, ड्यूल कैमरा सेटअप मिल जाता है और यहाँ पे हमें साइड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। इस कवर को अगर मैं रिमूव करता हूँ तो यहाँ पे हमें एक और बॉक्स मिलता है जो पैक है। इसको हम यहाँ पे सील को ब्रेक करते हैं। ये प्लास्टिक उतारने के बाद ये हमें मिल जाता है वारंटी कार्ड, और ये कुछ हमें इसमें मज़ीद कुछ चीज़ें सैमसंग मेंबरशिप की मिल जाती हैं, जिसमें कुछ फूड वाउचर्स वगैरह बता रहे हैं कि बर्गर किंग की और ये सारी सबवे वगैरह वाउचर्स यहाँ पे हमें मिल सकते हैं अगर हम इसको अवेल करें। तो ये इसके अलावा ये हमारे पास मेन बॉक्स है जिसमें हमें यहाँ पे जो है J6 प्लस लिखा गया है। पीछे की तरफ आए तो यहाँ पे भी वही स्पेसिफिकेशन है कि इन्फिनिटी हमारे पास डिस्प्ले है, ड्यूल कैमरा सेटअप है और यहाँ पे हमें फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। 32 GB वाला ये वेरिएंट है। नीचे यहाँ पे बताया गया है कि 4G LTE ये फ़ोन सपोर्ट करता है। 1.8 GHz का क्वाड कोर प्रोसेसर मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे स्नैपड्रैगन 425 का चिपसेट हमें मिलता है। और इसके अलावा HD प्लस यहाँ पे डिस्प्ले मिलता है, IPS LCD है। यहाँ पे हमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलती है। 13 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल के बैक कैमराज है और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा हमें यहाँ मिलता है। 32 GB रोम और 3 GB रैम वाला यहाँ पे हमें वेरिएंट है, और ड्यूज़ यानी ड्यूल सिम को जो है ये फ़ोन सपोर्ट करता है। तो इस बॉक्स को ओपन करते हैं और बॉक्स को ओपन करते हैं। जैसे ही बॉक्स ओपन करें तो यहाँ हमें कुछ IMEI के स्टिकर्स मिल जाते हैं और हमें ये मिल जाता है हमारा फ़ोन को हम एक तरफ रखते हैं और आते हैं मज़ीद जो हमारे पास बॉक्स कंटेंट हैं इनको चेक कर लेते हैं। यहाँ ऊपर हमें ये यहाँ तो कमाल हो गया भाई। यहाँ आज पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि सैमसंग के फ़ोन के साथ हमें एक बैक कवर मिल रहा है, और ये जो है थोड़ा सा ग्रे, मतलब बिल्कुल वाइट नहीं है, ग्रे कलर का यहाँ पे हमें सिलिकॉन वाला बैक कवर मिल रहा है। ये कुछ यूज़र मैनुअल्स हैं और इसके अलावा सिम इजेक्टिंग टूल हमें मिल जाती है। और जनाब यहाँ पे हमें एक माइक्रो USB वाली चार्जिंग पोर्ट हमें इस फ़ोन के साथ दी गई है। हैंड फ्री हैं, बेसिक हैंड फ्री हैं जो हमें सैमसंग के फ़ोन के साथ मिलते हैं। और ये हमें एक चार्जर मिल जाता है। इस चार्जर की रेटिंग की अगर हम बात करें जनाब तो ये है हमारे पास 5 वोल्ट और 1 एम्पेयर का चार्जर हमें इस फ़ोन के साथ मिल जाता है। तो ये इसके हो गए बॉक्स कंटेंट। इन सारी चीज़ों को हम एक तरफ रखते हैं और यहाँ आते हैं अपने फ़ोन की तरफ। तो फ़ोन की इस पैकिंग को मैं पहले रिमूव कर लेता हूँ। प्लास्टिक की ये पैकिंग है, इसको मैंने कर दिया है रिमूव, और ये हमारे पास फ़ोन है। तो ये ब्लैक कलर का हमारे पास फ़ोन है। बैक में यहाँ पे ड्यूल कैमरा सेंसर दिए गए हैं और यहाँ पे LED फ्लैश दी गई है। फ़ोन को हम करते हैं पावर ऑन। फ़ोन जनाब पावर ऑन हो रहा है। जब तक फ़ोन पावर ऑन होता है हम ओवरव्यू एक ले लेते हैं। यहाँ पे हमें एक पावर बटन मिलता है और ये जो पावर बटन है यही इसका फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। इसको इसी में हमें फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। नीचे की तरफ हम आए तो यहाँ पे हमें एक 3.5 mm ऑडियो जैक मिल जाता है। इसके बराबर में हमें माइक्रो USB पोर्ट मिल जाती है। इस तरफ आते हैं हम जनाब, सिम ट्रेज़ मिल जाती हैं। यहाँ पे 2 सिम ट्रेज़ हमें मिल रही हैं और इसको बाहर निकाल के चेक करते हैं कि ये हमारे पास इनकी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या है, किस कॉन्फ़िगरेशन वाली हमें यहाँ पे सिम ट्रे दी गई हैं। तो ये मैं इनको बाहर निकाल रहा हूँ। एक यहाँ हमारे पास माइक्रो SD कार्ड के लिए दी गई है, जिसमें हम सिर्फ एक माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हैं। और दूसरी को भी देख लेते हैं। यहाँ पे जो दूसरी हमारे पास सिम ट्रे है इसमें हम 2 सिम एक वक्त में लगा सकते हैं। तो ये अच्छी बात है कि एक वक्त में इस फ़ोन में आप ड्यूल सिम के साथ माइक्रो SD कार्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
इसके अलावा यहाँ पे हमें वॉल्यूम बटन मिल जाते हैं ऊपर की तरफ। यहाँ बिल्कुल टॉप पे हमें कुछ चीज़ नहीं मिलती, ये बिल्कुल ब्लैंक है। फ़ोन हमारा स्टार्ट हो गया है, आगे बढ़ते हैं। इसको जब तक मैं कॉन्फ़िगर करता हूँ फिर हम इसको चेक करते हैं फ़ोन को मज़ीद। इस फ़ोन में हमें फिंगरप्रिंट सेंसर और सेटअप और फेस रिकग्निशन भी मिल जाती है। तो फिंगरप्रिंट को पहले हम यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर लेते हैं, कंटिन्यू करते हैं इसको, और पिन मांग रहा है तो पिन हम कंटिन्यू, पिन हम यहाँ पे देते हैं 0000, फिर 000, इट्स डन। अच्छा, ये हमें बता रहा है कि किस तरह हम अपने फिंगर को इस पर रखेंगे तो ये हमारे फिंगर को रजिस्टर करेगा। और ये जनाब हमारा फिंगरप्रिंट इसमें कॉन्फ़िगर हो गया है। इसको मैं आगे लेके चलता हूँ। ऑल डन। तो जनाब फ़ोन हमारा हो गया है कॉन्फ़िगर, और अब हम प्रॉपरली चेक करते हैं कि इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है इस फ़ोन का, ये किस तरह काम करता है। फ़ोन के फिंगरप्रिंट सेंसर को मैं चेक करता हूँ कि ये किस तरह काम कर रहा है। हाँ यार ठीक है, रिस्पॉन्सिव है, काफ़ी रिस्पॉन्सिव और काफ़ी क्विक है। एक चीज़ मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, ये जो हमारे पास स्क्रीन है ये IPS LCD स्क्रीन है और ये 720p की स्क्रीन है। यहाँ पे हमें सुपर एमोलेड स्क्रीन इस फ़ोन के अंदर नहीं मिलती है। इसके अलावा बैक पे हमें यहाँ ड्यूल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें से एक 13 मेगापिक्सल का 1.9 अपर्चर का है, जबकि दूसरा जो हमारे पास सेंसर है वो 5 मेगापिक्सल का 2.2 अपर्चर वाला कैमरा है। और फ्रंट पे यहाँ पे हमें 8 मेगापिक्सल का 1.9 अपर्चर का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो इन कैमरास का हम चेक कर लेते हैं कि किस तरह का हमें रिज़ल्ट इन कैमरास का जो है वो मिलता है, और चेक करते हैं कि हमें किस तरह का यहाँ पे। तो ये 3-4 मैंने तस्वीर कैप्चर कर ली है। अब इसके जो फ्रंट कैमरा सेल्फ़ी कैमरा उसको भी चेक कर लेते हैं, और मैं कुछ सेल्फ़ीज़ ले लेता हूँ यहाँ अपनी। तो सेल्फ़ी मैंने यहाँ पे ले ली हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये सेल्फ़ी का इसका रिज़ल्ट है। ठीक है जी। इसके अलावा एक अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे हमें सेल्फ़ी कैमरा के साथ एक LED फ्लैश लाइट भी मिल जाती है। सेटिंग में चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे हमें क्या कॉन्फ़िगरेशन मिलती है इस फ़ोन में। सेटिंग में आ गए। अब सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन में मैं आया हूँ। यहाँ पे हमें एंड्रॉयड 8.1.0 मिल जाता है, और इसके अलावा स्टोरेज चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास इस वक्त ये चेकिंग कर रहा है, 32 GB में से 9.4 GB जो है वो हमारे पास यूज़ हो चुकी है, और 22.6 GB हमारे पास स्टोरेज अवेलेबल है। तो ये है इसकी इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन। अच्छा जी, एक और चीज़ मैं आपको इस फ़ोन के बारे में बताऊं कि ये जो फिंगरप्रिंट अनलॉक है यहाँ पे जो साइड पे दिया गया है, इसको आपको दबाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसको सिर्फ उंगली रख के सिर्फ टच कर लें तो भी ये अनलॉक हो जाता है। ये एक अच्छा फ़ीचर इसमें दिया गया है। अब चेक कर लेते हैं इस फ़ोन में जो हमें फेस अनलॉक फ़ीचर दिया गया है उसको भी चेक कर लेते हैं कि वो हमारे पास जो है किस तरह काम करता है। पिन कोड डाल लेते हैं हम अपना। दुनिया का सबसे सिक्योर, वेयरिंग ग्लासेस नो। अच्छा जी, मैं फेस रिकग्निशन इसमें कर रहा हूँ। और ये मैंने मेरा फेस ने रिकॉग्नाइज कर दिया है। ओके, फेस अनलॉक टर्न ऑन। देखते हैं कि फेस अनलॉक जो है वो इस फ़ोन का किस तरह काम करता है। जनाब ये भी अच्छा है, तेज़ काम कर रहा है काफ़ी। देखिए मैं आपको ट्राई करता हूँ, दिखाता हूँ। थोड़ा सा ये डिले है यहाँ पे, थोड़ा सा यहाँ पे डिले है, बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है, लेकिन इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो बहुत ज़्यादा क्विकली जो है काम कर लेता है। इसको आपको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं होती, जस्ट आप फिंगर अपनी प्लेस करेंगे इस फिंगरप्रिंट सेंसर के ऊपर तो ये आपके फ़ोन को अनलॉक कर लेगा। दोस्तों ये थी ओवरऑल अनबॉक्सिंग सैमसंग J6 Plus की, जो आज ही लॉन्च हुआ है पाकिस्तान में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें इस तरह की अनबॉक्सिंग, रिव्यू और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।